इसमें सनफ्लावर के सीड्स नजर आ रहे हैं। तो ये दिखाने का मकसद है कि इजीली यहाँ से सनफ्लावर का सीड तक आ सकता है। ठीक है, यहाँ से सीड जो है यहाँ भी बता रहा हूँ, ये देखें, ये इस साइज का सीड ऊपर पहले मार्केट में यूज हो रहा है, लोग जो है यूज कर रहे हैं। इसका साइज का आप डिफरेंस देखते हैं। ठीक है, इजी टू यूज है, आसानी से आप जितनी मर्जी बार खोलें, जितनी मर्जी बार। इस तरह से डिजाइन किया गया है कि ये अटकेगा नहीं। ठीक है, जितनी मर्जी बार आप खोलें। तो इसमें ना हमें कुछ दोस्तों के जो है कमेंट्स मौसूल हुए हैं, जिसमें उन्होंने कुछ सवालात पूछे हैं, तो मैं सोच रहा था कि आपको सबको इससे आगाह कर दूं। तो इसमें हम बात करें तो कुछ लोगों ने कहा कि हम पहले सीड हॉपर यूज कर रहे थे, वो लव बर्ड्स के लिए कंपेटेबल नहीं है। तो इसमें मैं आपको एक डिफरेंस बताने के लिए सिर्फ ये पिक्चर दिखा रहा हूँ। ये देखें, ये इस साइज का सीड हॉपर पहले मार्केट में यूज हो रहा है, लोग जो है यूज कर रहे हैं। इसका साइज का आप डिफरेंस देखें। ठीक है, तो इसमें अब हम डिफरेंस देखें तो इसका जो ईटिंग एरिया है वो निहायत कम है। इसमें ईटिंग एरिया जो है अच्छा खासा दिया गया है। ठीक है, इसकी हाइट भी ज़्यादा है, विड्थ भी ज़्यादा है। फिर हम इसकी लिड की बात करते हैं। लिड इसका इजी टू यूज़ है, आसानी से आप जितनी मर्जी बार खोलें, जितनी मर्जी बार। इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि ये अटकेगा नहीं। ठीक है, जितनी मर्जी बार आप खोलें। फिर उसके बाद हम बात करें कि इसको हमने हैंग किस तरह करना है। तो इसकी दो ऑप्शन हैं। सबसे पहले आप इसको बाहर से हैंग कर सकते हैं, इधर से ऐसे करके। ठीक है, फिर इसका हमने जो ये हैंग हुक है, इसका स्पेस सिर्फ इसको इतना दिया है कि ज़्यादा तिरछा ना हो, मतलब कि ये देखें आप बिल्कुल फिटिंग में लग रहा है। इसके बाद इसकी जो दूसरी है ऑप्शन, आप अंदर अगर लगाना चाहते हैं तो इसके पीछे हुक्स हैं, आप इसको अंदर भी हैंग कर सकते हैं। ये आपको पिक्चर में नजर आ जाएगा। जी आप इसमें देख सकते हैं, इसमें सनफ्लावर के सीड्स नज़र आ रहे हैं। तो ये दिखाने का मकसद है कि इजीली यहाँ से सनफ्लावर का सीड तक आ सकता है। ठीक है, यहाँ से सीड जो है यहाँ भी अभी शिफ्ट होनी है। इसमें होगा ये कि बर्ड जो पर्च पे बैठ के दाना खाएगा, वो जो एक्स्ट्रा दाना होगा वो ट्रैश बिन में चला जाएगा, ज़ाया नहीं होगा। ठीक है, उसके बाद मैं आपको एक बात, जो मेन बात है वो क्लियर करता जाऊँ कि ये लव बर्ड्स के लिए डिज़ाइन किया गया, पर ये सिर्फ लव बर्ड के लिए है नहीं, या फिंचीज के लिए, जावा के लिए, कनेरी के लिए, जो स्मॉल बर्ड्स हैं, बजीज हैं, उनके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये इजी टू यूज है, ये बिल्कुल नया प्रोडक्ट है, पहले ये मार्केट में नहीं है। जो पहले मार्केट में है वो ये वाला सीड हॉपर नहीं है, ये हमने बिल्कुल न्यू इंट्रोड्यूस करवाया है। आप सबका बहुत शुक्रिया।